Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jamun tak jai, popi basan har. Jamun tak jai. Basan har ras rasit kripa mai ras rasit kripa mai shri radha vallabh brindavan natavar shri radha vallabh brindavan natavar bhakti vinoda shre bhakti Krishna Prishaya Bhutale Srimade Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarini Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivastadi Gaura Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivatadi Gaura Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivatadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Ram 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Govinda Jai Jai, Gopala Jai Jai, Radha Ramana Hari Govinda Jai Jai. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram.
Ram Hare Hare. Gauranga Harinam Sankirtan ki jai. Hari Ananta Koti Vaishnav Vrinda ki jai. Om Ajnana Timirandhasya Jnananjana Shalakaya Chakshuron Militam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gada Mahiyam Dadadi Swapadantikam Vandeyaham Shri Guru Shri Uta Padakamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamsha He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhano Sute Devi Pranamami Hari Priye Pancha Kalpatarubhyasya Krupa Sindhu Vyayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jayatam Suruto Pangur Mama Mandamati Gatit Matsarva Swapadam Bhojo Radha Madan Mohano Krishnaya Vasudevaya Devaki Nandanaya cha Nanda Gopa Kumaraya Govindaya Namo Namaha Govindaya Namo Namaha Govindaya Namo Namaha Pancha Tattvakam Krishna Bhakta Rupa Swarupakam Bhakta Avatara Bhaktakhyam Namami Bhakta Shaktikam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayam Udhirayet Nashta Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavate Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtaki Hare Krishna So Bhagavad Gita ki aaj ki Chaturshloki Bhagavad Gita ki dusre hisse ki dusre part ki कक्षा में आप सबका स्वागत है आज चतुर्श्लोकी भगवत गीता में भगवान स्पेसिफिक कहने जा रहे हैं और भगवान हमें प्रयोजन की ओर ले जा रहे हैं लेकिन प्रयोजन जो है उनका कनेक्शन भगवान बता रहे हैं कि आपका अभिधेय के साथ जुड़ा हुआ है अभिधेय के साथ प्रयोजन जुड़ा हुआ है पहले संबंध करवाया अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते मां बुधा भाव समन्विता अहम सर्वस्य प्रभवो संबंध का श्लोक है कि मैं सब जगह मौजूद हूं आप मुझे देख सकते हो और मेरे द्वारा सब कुछ हो रहा है यानी कि हमें प्राथमिक जो वातावरण है कि भाई मैं कर रहा हूं उस मान्यता से मैं बाहर निकलना है तो संबंध बता रहा है कि सब कुछ मेरे द्वारा हो रहा है अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते मां ये भाव से जो मुझे भजता है बुद्धा भाव समन्विता वो बुद्धिमान मनुष्य है और बाद में अभिधेय का रास्ता बताया तो उसमें भगवान भजनानंदी भक्त नहीं लेकिन गोष्ठियानंदी भक्त की बात कर रहे हैं
तो गोष्ठियानंद ही भक्त भक्त की बात कर रहे हैं। भगवान कहते हैं कि मच्चिता मदगत प्राणा बोधयंत परस्परम कथयंतश्च माम नित्यम तुष्यंती च रमंती। भगवान कहते हैं मच्चिता मेरे में चित्त, जिसका चित्त मेरे में है वो मच्चिता मदगत, जिसका प्राण मेरे पर समर्पित है वो मच्चिता मदगत प्राण बोधयंत परस्परम। ऐसे भक्त एक दूसरे से क्या किसकी बात करते हैं, कथयंतश्च माम नित्यम मेरी कथा करते हैं, मेरी महिमा और मेरे गुणगान गाते हैं और माम नित्य तुष्यंति च रमन्ति च, और इसके बदले में उनको क्या मिलता है, तुष्यंति च रमन्ति च आनंद मिलता है, वो संतुष्ट हो जाते हैं। इस दुनिया में सब लोग कहते हैं कि हमें संतुष्टि नहीं, तो वो संतुष्टि की चाबी है, संतुष्ट हो जाते हैं और आनंद करते हैं। तो उसी के साथ कनेक्शन में भगवान आज चतुर्श्लोकी गीता के तीसरे श्लोक में कहने जा रहे हैं, तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीति पूर्वकं ददामि बुद्धि योगं तं येन माम उपयान्ति ते। तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीति पूर्वकं ददामि बुद्धि योगं तं येन माम उपयान्ति ते। तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीति पूर्वकं ददामि बुद्धि योगं तं येन माम उपयान्ति ते। और कोई दोहराना चाहेगा जी, दंडवत प्रणाम। हरे कृष्ण। तो इस श्लोक में भगवान क्या कह रहे हैं, पहले तो हम अनुवाद और तात्पर्य को देखेंगे। अनुवाद और तात्पर्य भाई इसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद महाराज की जय। अनुवाद, जो प्रेम पूर्वक मेरी सेवा करने में निरंतर लगे रहते हैं उन्हें मैं ज्ञान प्रदान करता हूं, जिसके द्वारा वे मुझ तक आ सकते हैं। फिर से मैं दोहराता हूं अनुवाद, जो प्रेम पूर्वक मेरी सेवा करने में निरंतर लगे रहते हैं उन्हें मैं ज्ञान प्रदान करता हूं, जिसके द्वारा वे मुझ तक आ सकते हैं। तो इस श्लोक में क्या है, तेषाम, एक एक शब्द के साथ जाएंगे, तेषाम उन, उन मतलब कौन, कौन लोग, वो लोग, तेषाम वो लोग, वो कौन लोग, जो मच्चिता मद्गत प्राण बोधयंत परस्परम कथयंतश्च माम नित्यम तुष्यंति च रमंती च, वो लोग, तेषाम वो लोग, सतत कॉन्स्टेंट, वो सतत मतलब ऐसा नहीं कि पार्ट टाइम, ऐसा नहीं कि कभी याद आया तो कर लिया, नहीं तो छोड़ दिया, नहीं तो जब टाइम सत्संग का होएगा तब देखा जाएगा, या तो जब इच्छा होगी तो कर लेंगे, समय मिलेगा तो करेंगे, ऐसा नहीं, सतत। युक्ता नाम, इसके विपरीत एक श्लोक गीता में बताया, युक्ता और अयुक्त, कौन सा श्लोक है, नास्तिर बुद्धिर अयुक्तस्य नचा युक्तस्य भावना नचा भावयत शांति अशांतस्य कुतः सुखम। नास्तिर बुद्धिर अयुक्तस्य, ये अयुक्त है, भगवान से जुड़ना नहीं चाहते, वो उसकी बुद्धि स्थिर नहीं होती। तो यहाँ पे भगवान कहते थे सतत युक्ता नाम, जो मेरे से, जिसकी बुद्धि सतत मेरे साथ जुड़ी हुई है, मेरे से साथ युक्त है वो, भजता, वो ज्ञानी नहीं है, वो कर्मी नहीं है, वो योगी नहीं है, वो ध्यानी नहीं है, वो कौन है, भजताम भक्त है, भक्ति करने वालों में, लेकिन कैसी भक्ति, प्रीति पूर्वकम, प्रेम से, क्रिया से नहीं, साधना से करते ठीक है, लेकिन प्रीति पूर्वकम। हम सब भक्ति करते हैं लेकिन प्रीति पूर्वक जिसके पास होती है उसके चरणों में दंडवत प्रणाम।
प्रीति पूर्वक हम। प्रीति का मतलब है भगवान के बताए गए एक एक शब्द में कृष्ण की अनुभूति होना, कृष्ण की मार्गदर्शन, एक जिसको कहते हैं एक अंधा विश्वास होता है और दूसरा होता है विश्वास जिसको संपूर्ण ज्ञान में विश्वास होता है, तीसरा विश्वास होता है संपूर्ण भगवान के प्रेम में विश्वास होता है। तो प्रेम की विश्वास की बात है, भजताम प्रीति पूर्वक। इस श्लोक के तात्पर्य में प्रभुपाद जी ने कर्मयोगी किसको कहते हैं, ज्ञान योगी किसको कहते हैं, भक्ति योगी किसको कहते हैं, ये सब बहुत क्लियर कट समझाया है इसके तात्पर्य में। तो भजताम प्रीति पूर्वकम, ददानी बुद्धि योगम तम, सबके लिए नहीं, ददानी बुद्धि योगम तम, उनके हृदय में मैं ज्ञान प्रदान करता हूं। ये न माम उपयान्ति ते, जहां से चलकर वो मुझ तक पहुंच जाता है। तो पहली एक लाइन में भगवान ने हमें अच्छी तरह बांध लिया है, अच्छी तरह मापदंड मांग लिया है। तेषाम, जो भक्तों के साथ मेरी महिमा और मेरे बातों में आदान प्रदान में लिप्त रहता है, वो मच्चिता मद्गत प्राणा बोधयंत परस्परम कथयंतश्च मां नित्यम तुष्यंती च रमंती च, ऐसे तुष्यंती ऐसे रमंती च भक्त लोग है वो। तेषाम, सतत युक्ता नाम, सतत मेरे से युक्त रहता है वो। भजताम, जो मेरे भक्ति मुझे भक्ति पूर्वक भजता है वो। प्रीति पूर्वकम, वो भी प्रीति के साथ, यानी कि लौल्यम के साथ। हाँ, तो उसके हृदय में भगवान बुद्धि योग देते हैं। बताओ आजकल एकेडमिक संस्था चल रही है, यूनिवर्सिटी चल रही है, एमए पीएचडी एमबीबीएस चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, सब लोग ज्ञान की मात्रा में जाते हैं और वो कहते हैं कि हम जो भी मास्टर डिग्री कर ली है आज मैंने, मैं डॉक्टरेट हो गया, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गया, तो वो उसको ज्ञान कहते हैं। लेकिन भगवान कहते हैं कि ज्ञान कितना गहरा है कि ये सब करने वाले के हृदय में मैं ज्ञान देता हूं। ददामी बुद्धि योगम तम, ये नमाम उपयान्ति थे, जिसके द्वारा चलकर वो मेरे पास आ जाता है। तो भगवान ज्ञान की डेफिनेशन कर रहे हैं और प्रभुपाद जी स्वयं यहाँ पे बताने वाले हैं आगे। तात्पर्य भाई ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद महाराज की जय। तात्पर्य, इस श्लोक में बुद्धि योगम शब्द अत्यंत महत्वपूर्ण है। हमें स्मरण हो कि द्वितीय अध्याय में भगवान ने अर्जुन को उपदेश देते हुए कहा था कि मैं तुम्हें अनेक विषयों के बारे में बता चुका हूं और अब मैं तुम्हें बुद्धि योग की शिक्षा दूंगा। अब उसी बुद्धि योग की व्याख्या की जा रही है। देखिए, भगवान ने दूसरे अध्याय में बुद्धि योग की व्याख्या की थी, लेकिन वो व्याख्या का जवाब, वो कौन सा बुद्धि योग है, उसका जवाब दसवें अध्याय में जाके दे रहा है। इसका मतलब क्या है कि बुद्धि को, बुद्धि की गहराई को समझने के लिए भगवान ने दूसरे अध्याय से लेकर दसवें अध्याय तक भगवान ने शिक्षाएं दी। बुद्धि कहाँ से प्राप्त होगी कि दूसरे अध्याय से लेकर दसवें अध्याय तक शिक्षा प्राप्त करने के बाद वो बुद्धि ग्रहण करने के लिए, बुद्धि ग्रास्प करने के लिए लायक कैंडिडेट बना। तो अर्जुन को उपदेश, बुद्धि योग की व्याख्या की जा रही है। बुद्धि योग कृष्ण भावनामृत में रहकर कार्य करने को कहते हैं। बुद्धि योग कृष्ण भावनामृत में रहकर कार्य करने को कहते हैं और यही उत्तम बुद्धि है, यही उत्तम बुद्धि है। तो भगवान कहते हैं कि सतत भगवान का चिंतन होना चाहिए। आगे कहते हैं, बुद्धि का अर्थ है, बुद्धि और योग का अर्थ है यौगिक गतिविधियां अथवा यौगिक उन्नति। जब कोई भगवत धाम को जाना चाहता है और भक्ति में वह कृष्ण भावनामृत को ग्रहण कर लेता है तो उसका यह कार्य बुद्धि योग कहलाता है। दूसरे शब्दों में
बुद्धि योग यह विधि है जिससे मनुष्य भव बंधन से छूटना चाहता है। बुद्धि योग यह विधि है जिससे मनुष्य भव बंधन से छूटना चाहता है। बुद्धि योग यह विधि है जो परीक्षित महाराज को सुखदेव गोस्वामी के पास ले गया। परीक्षित महाराज को सुखदेव गोस्वामी के पास ले गया, वो बुद्धि योग है। दूसरे शब्द में बुद्धि योग यह विधि है जिससे मनुष्य भव बंधन से छूटना चाहता है। उन्नति करने का चरम लक्ष्य कृष्ण प्राप्ति है। उन्नति करने का चरम लक्ष्य कृष्ण प्राप्ति है। आजकल हम लोग विकास की बात करते हैं, सामाजिक लोग भारत विकास की बात करते हैं, हम सब विकास की बात करते हैं, लेकिन वो विकास, वो उन्नति क्या है? वो उन्नति का चरम लक्ष्य कृष्ण प्राप्ति है। अगर हमारी यात्रा भगवान कृष्ण की ओर नहीं जाती तो वो विकास नहीं है, अधःपतन है। कृष्ण प्राप्ति का मतलब है कि भगवान कृष्ण की प्राप्ति करना, भगवान कृष्ण को प्रेम से उनकी सेवा में लगना। कैसे? जो रास्ते भगवान के द्वारा बताए गए हैं उस रास्तों के द्वारा, लोग इसे नहीं जानते। अतः भक्तों तथा प्रामाणिक गुरु की संगति आवश्यक है। अभी सामान्य जन को हम कृष्ण भावना भावित भक्ति में जुड़ने के लिए कहते हैं, चांटिंग करने के लिए नहीं करते हैं, लेकिन वो लोग सरलता से नहीं जुड़ते, सरलता से चांटिंग नहीं करते, क्योंकि वो मायाबद्ध जीव है। लेकिन यहाँ पे प्रभुपाद जी स्वयं कहते हैं कि लोग इसे नहीं जानते, अतः भक्तों तथा प्रामाणिक गुरु की संगति आवश्यक है। अर्जुन को भी भगवान कृष्ण से शिष्यस्ते हम शादी माम त्वम प्रपन्नम। अर्जुन ने जब शिष्यत्व ग्रहण किया तब जाके आज ज्ञान का खजाना भगवान ने खोला। जब तक गुरु के पास हम नहीं जाएंगे ये ज्ञान का खजाना नहीं खुल सकता। तो यहाँ पे बताते हैं कि मनुष्य को ज्ञात होना चाहिए कि कृष्ण ही लक्ष्य है, और जब लक्ष्य निर्दिष्ट है तो पथ पर मंद गति से प्रगति करने पर अंतिम लक्ष्य प्राप्त हो जाता है। मनुष्य को ज्ञात होता है कि कृष्ण ही लक्ष्य है, और जब लक्ष्य निर्दिष्ट है तो पथ पर मंद गति से प्रगति करने पर भी अंतिम लक्ष्य प्राप्त हो जाता है। मंद गति का मतलब है यहाँ पे हमारा लक्ष्य एकाग्र होना चाहिए। मंदगति का मतलब ये नहीं है कि कभी मैं सिनेमा में चले जाऊं या कभी सांसारिक बातों में या आसक्तियों में या परिवार के रिश्तों के आसक्ति में मैं डूब जाऊं, ऐसे लोगों की बात नहीं की है। मंदगति का मतलब है मेरा हृदय निष्ठापूर्वक केंद्रित कर चुका है कि मेरा जीवन का लक्ष्य भगवान कृष्ण की प्रेम भक्ति की प्राप्ति है। अगर मेरा निष्ठापूर्वक ये लक्ष्य है तो चाहे मैं स्पीड से नहीं दौड़ रहा हूं, मैं मंद गति चल रहा हूं, तो भी अंतिम लक्ष्य प्राप्त हो जाता है, प्रभुपाद जी कहते हैं। तो अंतिम लक्ष्य के लिए दौड़ने की आवश्यकता नहीं है, अंतिम लक्ष्य को विचलित ना हो ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है। हम क्या करते हैं, बहुत दौड़ते हैं लेकिन विचलित हो जाते हैं। अंतिम लक्ष्य यानी भगवान की भक्ति का लक्ष्य जो है, भगवान कृष्ण की प्राप्ति का लक्ष्य, मनुष्य जीवन का ध्येय अगर स्थिर नहीं है तो बहुत दुर्लभ है, अगर स्थिर है तो बहुत सुलभ है। चाहे वो मंद गति होगा तो अभी भगवत प्राप्ति हो जाएगी, ये प्रभुपाद जी समझा रहे हैं। क्योंकि धीरे धीरे भी चलेगा लेकिन रास्ता उसको मालूम है मुझे कृष्ण के अलावा कहीं नहीं जाना। जैसे कि हम ट्रेन की पटरी को देखते हैं, हम अहमदाबाद में खड़े हैं, मणिनगर में खड़े हैं और ट्रेन की पटरी के साथ देख रहे हैं, तो ट्रेन की पटरी को देख के मालूम होता है कि ये पटरी सीधी अहमदाबाद से बॉम्बे ले जा रही है। तो वो बॉम्बे की पटरी को देखते हुए अगर हम चलेंगे तो भले मंद गति है लेकिन बॉम्बे पहुंच जाएंगे।
लेकिन अगर कभी जंक्शन आया और हमने पटरी चेंज कर दी, मनुष्य जीवन में अलग अलग अवस्थाएं आई और हमने भक्ति छोड़ दी या लक्ष्य छोड़ दिया बॉम्बे जाने का, तो हम वही के वही रुक जाएंगे। हमारी पटरी बॉम्बे जाने की इच्छा है तो बॉम्बे तक जाना चाहिए। हमारा लक्ष्य भगवान श्री कृष्ण की प्राप्ति है तो उससे 1% भी कम में हमें अपने आप को बिकना नहीं चाहिए। 1% भी कम बातों में हमें बिकना नहीं चाहिए। हमें कृष्ण दिखना चाहिए। अगर ये बातों में कृष्ण है क्या, गुरु की आदेश है क्या, बस अगर कृष्ण है, गुरु का आदेश है, तो बस वो गीता के ऊपर अंधश्रद्धा रख लो, आप पहुंच जाओगे कृष्ण के पास। लेकिन गीता के ऊपर भी श्रद्धा नहीं है तो संशय आत्मा विनश्यति। आगे प्रभुपाद जी कहते हैं कि जब मनुष्य लक्ष्य तो जानता है किंतु कर्म फल में लिप्त रहता है। अभी प्रभुपाद जी कर्मयोगी की, ज्ञान योगी की और भक्ति योगी के बारे में फर्क दिखा रहे हैं। जब मनुष्य लक्ष्य तो जानता है किंतु कर्म फल में लिप्त रहता है तो वह कर्मयोगी कहलाता है। कर्मयोगी का मतलब है कि अनेक जन्मे समसिद्धि, उसको पहुंच सकता है, भगवान के पास पहुंचेगा क्योंकि वो लक्ष्य को जानता है। लेकिन वो अपना कर्म में उसको कर्म की दृष्टि से देख रहा है और जो भी कार्य करता है उसको कर्म कृष्ण के साथ जोड़ता है तो वो कर्मयोगी कहलाता है। यानी कि जो अपने कार्यों में भगवान श्री कृष्ण को सम्मिलित करता है वो कर्मयोगी है। यह जानते हुए कि लक्ष्य कृष्ण है, लक्ष्य अगर कृष्ण नहीं है तो कर्मयोगी भी कर्म बंधन में फंस जाता है। जब कोई कृष्ण को समझने के लिए मानसिक चिंतन का सहारा लेता है तो वह ज्ञान योग में लीन होता है। मानसिक चिंतन ये ज्ञान योग की ओर ले जाते हैं। लेकिन मानसिक चिंतन एक भगवान ने गीता में मन के ऊपर दो बात बताई है। भगवान ने कहा है कि जो मनोधर्म से चलता है वो मुझे प्राप्त नहीं करता। लेकिन वो भगवान जीव को कहता है मनमना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्ते। भगवान जीव को कहता है कि मन तू मुझे अर्पण कर दे। तो मन का चिंतन का मतलब है कि जो मन भगवान कृष्ण को अर्पण किया गया है वो, जो मन भगवान कृष्ण को समर्पित है वो, नहीं तो वो मनोधर्म हो जाएगा। मनोधर्म की बात नहीं है यहाँ पे भगवान प्रभुपाद जी समझा रहे हैं कि जब कोई कृष्ण को समझने के लिए मानसिक चिंतन का सहारा लेता है। मानसिक चिंतन का मतलब उसको कैसे समझेंगे, ये भगवान का एक एक शब्द के ऊपर अगर हम चिंतन करेंगे हम देखेंगे कि भगवान हमारा कल्याण के लिए भगवान ने ये गीता का ये श्लोक ये शब्द सिर्फ मेरे लिए बनाया है। हाँ, अर्जुन को उपदेश नहीं दिया। 5000 साल में अनेक जीवों का उपदेश चल रहा है, ठीक है, लेकिन जो मानसिक चिंतन करता है वो क्या करता है, वो सोचता है कि ये भगवत गीता का श्लोक मेरे लिए है। दूसरा श्लोक पढ़ेगा तो वो सोचेगा ये मेरे लिए है। तीसरा श्लोक पढ़ेगा तो वो सोचेगा वो मेरे लिए है। और अपने आप को भगवान के बनाए गए रास्तों विचारों में डालता जाएगा। मानसिक चिंतन स्मरण में सतत कृष्ण का चिंतन करता रहेगा। वो शायद बाहर से फिजिकल एक्टिविटी करता हुआ ना दिखाई दे मेरे जैसा कोई, लेकिन उसका चिंतन जो गुरु की कृपा से जो उसका चिंतन है वो कृष्ण की ओर ले जाने वाला है। तो मानसिक चिंतन करता है वो, सहारा लेता है तो वो ज्ञान योग में लीन होता है। लेकिन ज्ञान योग का जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ का ज्ञान जो बोलता है वो भगवान के साथ भगवान का चिंतन करता हुआ स्मरण करता हुआ। ये ज्ञान योग का मतलब ये वो नहीं है कि जो ज्ञान योगी अपनी ज्ञान की ताकत से ब्रह्म ज्योति में जाता है, वो ज्ञान योगी की बात नहीं है। यहाँ पे ज्ञान योग की बात बताता है कि वो भगवान में लीन होता है। यानी कि वो भगवान को समझने के लिए
उसका सतत स्मरण बना रहता है वो। किंतु जब वह लक्ष्य को जानकर, आगे आगे बताता है कि किंतु जब वह लक्ष्य को जानकर कृष्ण भावना मृत तथा भक्ति में कृष्ण की खोज करता है, जो मानसिक चिंतन द्वारा लोग हैं वो बाह्य चर्म चक्षु से जो दिखाई देता है उसका चिंतन करता है, या तो कृष्ण के गए बताए गए रास्तों में जाने की कोशिश करता है, दो तरह के हैं। तो जो कृष्ण के बताए गए रास्तों दिशा में जाने की बात कर रहा है उसकी बात कर रहा है, किंतु जब वह लक्ष्य को जानकर कृष्ण भावनामृत तथा भक्ति में कृष्ण की खोज करता है। कृष्ण की खोज यानी कि लक्ष्य उसका अविचलित है, तो वह भक्ति योगी या बुद्धि योगी होता है। तो वह भक्ति योगी या बुद्धि योगी यानी कि ज्ञान योगी, जो या ज्ञान योग की बात बताई है, वो बुद्धि योगी होता है, और यही पूर्ण योग है, और यह पूर्ण योग ही जीव सार्थकता है। यानी कि मनोधर्म नहीं, लेकिन मन का, मन में भगवान का चिंतन अविचलित और निरंतर रहना चाहिए। तस्मात सर्वेशु कालेशु माम अनुस्मर युद्ध च, वो कर्मयोग की बात है, कर्म योगी की बात है। तस्मात सर्वेशु कालेशु माम अनुस्मर युद्ध च, और यहाँ पे बताइए प्रभुपाद जी समझा रहे हैं कि ज्ञान योग जो सतत मेरा चिंतन करता है वो, और तीसरा है कि जो भगवान कृष्ण को लक्ष्य जानकर कृष्ण भक्ति में कृष्ण की खोज करता है। कृष्ण की खोज का मतलब कैसे करेंगे, कृष्ण भक्ति में लग गया, अभी इसको जानना बहुत आवश्यक है। जब वह लक्ष्य को जानकर कृष्ण भावनामृत तथा भक्ति में कृष्ण की खोज करता है, कृष्ण की खोज का मतलब क्या है, और कृष्ण भावनामृत में जानकर उसका मतलब क्या है। कृष्ण भावनामृत जानने का मतलब है वो भगवान के नाम संकीर्तन में जुड़ गया है, वो कीर्तन में जुड़ा हुआ है, वो जप यज्ञ में जुड़ा हुआ है, यज्ञ नाम जप यज्ञ उसकी जानता है, लेकिन कीर्तन में जुड़ने के बाद क्या करता है, वो कृष्ण की खोज करता है। तो कृष्ण की खोज कैसे करेंगे, कीर्तन में और चैंटिंग में, दोनों में कृष्ण की खोज करनी है, कैसे करेंगे। कृष्ण की खोज का मतलब है हम महामंत्र के नाम के साथ अपने आप को मिलाए। शुरू में हम क्या करते हैं, वो संगीत के साथ डूब जाते हैं, संगीत की रिदम पर हम रेसिप्रोकेट करते हैं, लेकिन कृष्ण की खोज का मतलब है वो महामंत्र नाम बराबर एकाग्रता से सुनना है और एकाग्रता से पुकारना है। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। कृष्ण भावनामृत में रहकर भी कृष्ण को खोजना है। हाँ, तो याद रहे कि वी हैव, भक्त बहुत चतुर होता है वो प्रिसाइज, इसीलिए संकीर्तन में प्रभुपाद जी सिखाते हैं कि हमारा संकीर्तन ऐसा हो कि म्यूजिक का आवाज कम हो और जो महामंत्र गाते हैं वो ठीक तरह सुनाई देना चाहिए, तब वो संकीर्तन ठीक है। जब हम महामंत्र का जप करते हैं वो ठीक तरह से हम सुने, तब वो जप यज्ञ ठीक है। जब व्यक्ति प्रामाणिक गुरु के होते हुए, अभी आगे भगवान की बात बता रहे प्रभुपाद जी, जब व्यक्ति प्रामाणिक गुरु के होते हुए तथा आध्यात्मिक संघ से संबंध रहकर भी प्रगति नहीं कर पाता, जीवन में दीक्षा ले ली है, चलो गुरु की प्राप्ति हो गई, लेकिन मेरी प्रगति नहीं हो रही, भक्ति में मैं उन्मुख नहीं हो रहा हूं, मेरी उन्नति नहीं हो रही, तो उसके लिए भी भगवान ध्यान रखते हैं। कैसे, क्योंकि उसने गुरु के पास अपनी दक्षता समर्पित की थी, इसीलिए भगवान उसको मदद करने जाते हैं। आइए प्रभुपाद जी कहते हैं कि जब व्यक्ति प्रामाणिक गुरु के होते हुए तथा आध्यात्मिक संघ से संबंध रहकर भी प्रगति नहीं कर पाता, क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं है,
जब प्रगति नहीं होती है तो बुद्धिमान नहीं है, तो कृष्ण उसके अंतर से उपदेश देते हैं। भगवान कृष्ण उसके अंतर से उपदेश देते हैं। क्या उपदेश देते हैं? कहां वो गलत है, कहां वो सही है, उसको क्या करना चाहिए और क्या गलत वो कर रहा है, उसको बार बार दिखाता है। कौन दिखाता है? उपद्रष्टा अनुमंता च परमात्मा, भर्ता भोक्ता महेश्वर, वो हृदय में बैठे हुए परमात्मा सतत उसको दिखाता है, अरे ये तू गलत कर रहा है, ये तू गलत बोल रहा है, ये तू गलत सोच रहा है, ये गलत कार्य कर रहा है। तो ये भगवान उसको मदद करते हैं, उसके अंतर से उपदेश देते हैं, जिससे वह सरलता से उन तक पहुंच सके। अभी यहाँ पे ये बहुत स्पेसिफिक प्रभुपाद जी ने एनालिसिस किया है। एक चोर भी चोरी करता है, तो चोर चोरी करता है तो उसको भी मालूम है कि मैं पकड़ा जाऊंगा तो डंडा पड़ेगा, तो पकड़ा जाऊंगा किसी ने बताया तो उसको मालूम है परमात्मा ने बता दिया कि ये पकड़ा जाएगा तो उसको डंडा पड़ेगा, लेकिन फिर भी वो चोरी करता है तो रोक नहीं पाता, तो वो अपने कर्म बंधन में फंसता है, वो मनोधर्म में चला गया। पहले भगवान के द्वारा बताया गया ज्ञान था, लेकिन उसका अनादर हुआ। क्यों अनादर हुआ? क्योंकि वो बुद्धि योगी नहीं है, उसके अंदर बुद्धि नहीं है, बुद्धिमान नहीं है, जिससे वह सरलता से उन तक पहुंच सके। हाँ, तो कृष्ण उसके अंतर में उपदेश देते हैं जिससे वह सरलता से उन तक पहुंच सके। भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्व भुक्ता नाम ज्ञातवा मम शांति मुच्यति। तो भगवान सभी जीवों का कल्याणकारी मित्र है, पर वो कैसे मित्र है? तो यहाँ पे प्रभुपाद जी एनालिसिस करके बता रहे हैं कि उसके हृदय में तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकम, वो प्रीतिपूर्वक भजने से। फिर आगे बताया इसके लिए जिस योग्यता की अपेक्षा है वो सभी को नहीं मिलती है। कौन योग्यता क्या चाहिए? वह यह है कि कृष्ण भावना मृत में निरंतर रहकर प्रेम तथा कृष्ण प्रेम तथा भक्ति के साथ सभी प्रकार की सेवा की जाए। प्रेम तथा भक्ति के साथ प्रीतिपूर्वकम भजताम प्रीतिपूर्वकम। अगर प्रीति नहीं है तो क्या है? हम किसी को खाने पे बुलाए और सीधी जाके उसको थाली परोस के चले जाए हम किचन में, चलो मैंने आपके खाने पे बुलाया है और ये तुम्हारी चपाती पकड़ो, ये तुम्हारी सब्जी पकड़ो, ये तुम्हारी दाल पकड़ो, अभी तुम खा लो, मैं मुझे काम है, मैं दूसरे काम में जाता हूँ, तो कोई हमारे घर खाने के लिए आएगा? कभी नहीं आएगा। कोई किसी को अच्छा लगेगा? कभी नहीं लगेगा। तो हम भगवान को ऑफर भी, भोग ऑफर करते हैं, उसमें भी भक्ति, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्तिया प्रयच्छ, भक्ति और प्रेम के बिना सब अधूरा है। और वो प्रेम और वो भक्ति क्या है? प्रेम किसको कहते हैं? प्रेम का अर्थ है त्याग, दूसरे शब्दों में सिर्फ कृष्ण के संतुष्टि के लिए करना, उसको कहते हैं प्रेम। हमारी संतुष्टि नहीं, हम सीखते हैं संसार में नमस्ते न ममते, जहां पे मैं नहीं हूं वो नमस्ते, हम भगवान को नमस्ते करते तो न ममते, यानी इसका मतलब है मैं जहां मैं नहीं हूं वो, तो और कौन है? वो आप है, वो भगवान की भगवान के लिए त्याग। तो प्रेम का मतलब है त्याग, और भक्ति प्रेम से बात करके उसको हृदय से अर्पण कर। जहां पे प्रेम और भक्ति नहीं है तो सभी कुछ शुष्क हो जाता है, जैसे हरा भरा जंगल भी वीरान बन जाता है। जंगल का मतलब वीरान का बात नहीं है। कोई व्यक्ति अपने किसी को खाने पे बुलाया और आपने थाली परोस के चले गए तो वो बड़े उत्साह के साथ आया था, उसके अंदर पूरी हरी भरी भक्ति थी, आपके प्रति प्रेम था, और जब आपने उसको बिना आदर बिना सत्कार वो थाली परोस के चले गए तो उसके हृदय में वो वीरान हो गया कि ऐसा खाना है मुझे, क्या मैं ये खाने के लिए आया हूं? तो कहने का मतलब जहां प्रेम और भक्ति नहीं है वो दुर्योधन को मेवा त्यागो साग विदुर घर पाई
सबसे ऊंची प्रेम सगाई। तो प्रेम की बात है, तो प्रेम तथा भक्ति के साथ सभी प्रकार की सेवा की है, सभी प्रकार की। सबसे बड़ी सेवा कलयुग की है जो महामंत्र का जप है, वो भी प्रेम से करना चाहिए। प्रेम किसको, महामंत्र में प्रेम क्या कैसे दिखलाएंगे? तो जो बोलते हैं उसी को सुनना है। बोलते क्या है? भगवान का नाम, भगवान की शक्ति, भगवान की कृपा से मेरे द्वारा बोली जा रही है, लेकिन मुझे क्या करना है? वही भगवान ने जो बताया वो भगवान की शक्ति को सुनना है, यानी कि कृष्ण को सुनना है। जब मैं अपने जप को सुनूंगा तो मैं प्रेम से जप कर रहा हूं। जब मैं मेरा मन भटक रहा है तो मैं भक्ति योगी नहीं हूं, बुद्धिमान नहीं हूं, मैं बुद्धि योगी नहीं हूं। बुद्धि योगी का मतलब है मेरा लक्ष्य कृष्ण है। जब मैं जप करता हूं तो मेरा लक्ष्य कृष्ण है। जब कृष्ण लक्ष्य है तो मेरा मन कहीं और क्यों भटके? क्या कृष्ण से कोई और महान व्यक्ति है? नहीं है। हम कहते हैं कि परम दृष्टवा निवर्तते, तो परम दृष्टवा कृष्ण से परम कोई नहीं है। मत्ता परतरम नान्यत् किंचित् अस्ति धनंजय, तो भगवान से ऊपर कोई नहीं है। तो परम दृष्टवा की बात करें तो भगवान से हमारी दृष्टि विचलित नहीं होनी चाहिए, लेकिन जब विचलित हो जाती है तो उसका मतलब है हम कृष्ण को लक्ष्य नहीं बनाते, हम कृष्ण के लक्ष्य की खोज नहीं करते। फिर जब याद आता है, मन वापस याद करता है, अरे मैं तो चैंटिंग कर रहा हूं, वापस लक्ष्य को कृष्ण के साथ जोड़ देना। जितनी बार मन बंदर की तरह भागेगा, मन वापस उसको कृष्ण का महामंत्र सुनाओ। जितना कृष्ण का महामंत्र हमारा कान के द्वारा सुनेगा उतना हमारा हृदय और मन निर्मल होएगा, क्योंकि वो भगवान हमारे हृदय को निर्मल बनाएंगे। जो भगवान का नाम पुकारा है वो कान से हृदय में जाएंगे तो निर्मलता होगी ना। मैं दुकान से डिटर्जेंट तो ले आया, लेकिन डिटर्जेंट मैं वॉशिंग मशीन में नहीं डालूंगा तो कपड़े थोड़ी साफ हो जाएंगे अपने आप। मुझे वॉशिंग मशीन में डिटर्जेंट डालना होगा ना, तभी तो कपड़ा धोएगा, मैल जाएगा। तो मैंने हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे हरे आप प्रभु जी क्या कर रहे हैं, हाँ कल मुझे क्या करना है, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, तो मेरा मन तो कहीं और है। तो मन तो कहीं और है, तो मैं वो वॉशिंग मशीन में, वॉशिंग मशीन क्या है, हमारा कर्ण रंध्र, उसके अंदर कृष्ण रसायन का डिटर्जेंट डालना है। जब कृष्ण रसायन का डिटर्जेंट डालेंगे तो ऑटोमेटिक हृदय की मलिनता धुल जाएगी। तो ये नाम जप का, प्रेम और भक्ति का कार्य है कि एकाग्रता से हमारा जप होना चाहिए। उसे कृष्ण के लिए कुछ ना कुछ कार्य रहना चाहिए, किंतु प्रेम पूर्वक रहना चाहिए। प्रभुपाद जी स्पेसिफिक हाईलाइट कर रहे हैं किंतु प्रेम पूर्वक। यदि भक्त इतना बुद्धिमान नहीं है कि आत्म साक्षात्कार के पथ पर प्रगति कर सके, किंतु यह वह एकनिष्ठ रहकर भक्ति कार्यों में रहता है, तो भगवान उसे अवसर देते हैं कि वह उन्नति करके अंत में उनके पास पहुंच जाए। अगर लक्ष्य ठीक रहेगा, कृष्ण को याद करना, कृष्ण के बारे में सोचना, कृष्ण का चिंतन करना, कृष्ण के हमारी दैनिक कार्यकलापों को भी कृष्ण के साथ जोड़ देंगे। हम मेरे बेटे के लिए मैं खरीदी करने नहीं गया, मेरी बेटी के लिए खरीदी करने नहीं गया, मेरे भगवान ने मुझे एक वैष्णव दिया है उसके लिए कुछ शॉपिंग कर रहा हूँ, भगवान ने मुझे एक वैष्णवी दी है उसके लिए एक शॉपिंग कर रहा हूँ, भगवान ने मेरे ये वैष्णव और वैष्णव की सेवा के लिए मुझे रखा है इसलिए मैं घर का हेड हूँ, भगवान ने ये मौका दिया है कि ये भक्तों की, ये जीवों की सेवा करना, वो जीव और कोई नहीं है, कृष्ण के अंश है। तो अपने बेटे और बेटी में कृष्ण के अंश दिखाई देंगे, अपने पत्नी में कृष्ण के अंश दिखाई देंगे, तो हम क्या हो जाएंगे, युक्त वैराग्य हो जाएंगे। युक्त वैराग्य का मतलब है संसार में रहते हुए, सभी के साथ रहते हुए भी हमारे अंदर आसक्ति नहीं आएगी। तो ये एक श्लोक है, और एक श्लोक है लेकिन समय आगे रोकने वाला है मुझे, तो मैं चाहूंगा कि और एक
जो क्लास और एक श्लोक के लिए अगला क्लास ले, क्योंकि अभी समय 5 मिनट में पूरा होने वाला है। आज का हिस्सा भी प्रयोजन का था, प्रयोजन कैसे होता है, प्राप्त होता है, और वो प्रयोजन प्राप्त होने के अंदर भी हमारा अहंकार नहीं बढ़ना चाहिए, इसीलिए भगवान आगे और क्लैरिफिकेशन कर रहे हैं। तो ये प्रभुपाद जी के एक एक वाक्य, एक एक शब्द के अंदर बहुत गहरा प्रभाव हमारी मानसिकता अंदर पड़ी है, होनी चाहिए। भगवान जी के एक एक शब्द, एक एक तात्पर्य को इतना समझाया है, अगर ये वाक्यों के साथ हमारा मन लगा देंगे तो हम कृष्ण की गहराई को समझ पाएंगे। हमारा मन विचलित इसीलिए होता है कि हम सोचते हैं कि मेरा सोचना कृष्ण से भी बढ़कर है, अंतिम लक्ष्य का भाव, कृष्ण से भी बढ़कर मैं कुछ सोच सकता हूं, तभी तो मैं कृष्ण से विचलित होता हूं। जब कृष्ण ही सब कुछ है, मत परतरम नान्यत किंचित अस्ति धनंजय मैं ही सर्वमिदं प्रोतम सूत्रे मणिगणाय, सब मेरे अंदर भी कृष्ण है और सभी के अंदर कृष्ण है और कृष्ण के अंदर सभी लोग हैं। ये दृष्टि मेरे अंदर प्रैक्टिकल लाइफ में आएगी, प्रैक्टिकली मैं किसी के प्रति द्वेष नहीं करूंगा। अगर द्वेष किसी से, किसी के प्रति द्वेष या ईर्ष्या होता है तो मुझे ऐसा प्रतीत होना चाहिए कि मैं कृष्ण के प्रति द्वेष या ईर्ष्या कर रहा हूं, ये तो मेरा लक्ष्य से विरुद्ध है। जब लक्ष्य से विरुद्ध है तो मैं वहां कैसे जाऊं? जब व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति से द्वेष या ईर्ष्या या दुश्मनी हो जाए तो हमें तुरंत याद आना चाहिए कि ये तो मैं कृष्ण के अंश से दुश्मनी कर रहा हूं, कृष्ण के अंश से द्वेष या ईर्ष्या कर रहा हूं। और जब कृष्ण का अंश है तो मैं द्वेष कर ही नहीं सकता, मैं उसका दुश्मन बन ही नहीं सकता। जब ये भावना आ जाएगी हमारे हृदय अंतर में, मन के अंदर, तब हम धीरे धीरे अजात शत्रु हो जाएंगे, हमारा कोई शत्रु नहीं रहेगा। तो ये श्लोक जो है बहुत कुछ सिखाता है, बहुत कुछ कहता है। चतुर्श्लोकी भगवद गीता के अंदर भगवान हमें क्या क्या कहते हैं कि कैसे भगवान का मर्म, कैसे भगवान की गति प्राप्त हो हमें, वो इस चतुर्श्लोकी गीता के अंदर संक्षिप्त में बताया है। उसको प्रभुपाद जी ने एलोबरेट करके तात्पर्य में बताया है, लेकिन इसके अंदर बहुत गहरा सार है। अगर ये सब जानने के बाद भी हम भगवान के श्लोक जानने के बाद भी अगर हम विचलित रहते हैं, हम ये समझने के बाद भी विचलित रहते हैं, तो ऐसे मन की दुर्दशा पे हमारा मन ज्यादा एकाग्र भक्ति में होना चाहिए। अगर विचलित रहते हैं तो हमें इसके लिए दुख होना चाहिए, रोना आना चाहिए। इसलिए गुरु महाराज कहते हैं कि जब हम भगवान, हमारे मन के मानसिक चिंतन से चले जाते हैं तो तुरंत हमारी आंख में आंसू आना चाहिए। गोपियां एक क्षण के लिए नहीं रह सकी, जब गोपी गीत के बाद में गोपी भगवान अंतर ध्यान हो गए तो गोपी पागल बन गई थी। और हम चलो याद आएंगे तो कर लेंगे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। तो हमारा चिंतन, हमारा नाम जप और भगवान के शुद्ध भक्तों का नाम जप में यही अंतर है कि वो सतत करते हैं, तेषां सतत युक्तानां, भगवान बहुत एक एक शब्द तोल कर श्लोक के अंदर रखा है भगवान ने, तेषां सतत युक्तानां भजताम प्रीति पूर्वक, कितने बात एक साथ एक ही वाक्यों में कह दी भगवान। तेषां वो मेरी कथा करता है, मेरे बारे में करता है वो। तो आइए हम सब गुरु के चरणों में प्रार्थना करें कि हमें ये भगवान के दिए गए श्लोक के अनुसार हम भगवान की जीवन को परम लक्ष्य मानकर सतत कृष्ण भावना भावी बनने की कोशिश करें। यही तो मच्चिता मद्गत प्राण है, यही तो गुरु का आदेश तात्पर्य को अपनाना है, यही तो प्रेम और भक्ति से अपनाएंगे तो ये भक्ति है। अगर हम
मानसिक चिंतन के द्वारा अपनाएंगे तो भी ये पूर्ण योग कहलाएगा, बुद्धि योग कहलाएगा। लेकिन उसको कर्म के साथ मिलाएंगे तो कर्म योगी कहलाएंगे। लेकिन जो व्यक्ति कर्म योगी नहीं है तो वो कर्म बंधन में फंसता है। कर्म बंधन में फंसने का मतलब है वो कृष्ण को भूल जाता है। कृष्ण है सूर्य सम, माया है अंधकार, जहां नहीं कृष्ण वहां माया का अधिकार। जहां माया का अधिकार है उसके लिए ये श्लोक नहीं बताया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, सहजिया लोग क्या करते हैं, इस श्लोक पर आधारित कहते हैं कि भगवान कृष्ण मेरे हृदय में आकर, मुझे स्वप्न में आकर ये बता दिया और मैं ये भगवान की बात कर ये काम करने लगा, क्योंकि वो सहजिया है। यहाँ पे किसके हृदय में आएगा वो भगवान ने 10वें अध्याय के 8 और 9 श्लोक में कह दिया। हरे कृष्ण। किसी का कोई प्रश्न है? अगर कोई प्रश्न नहीं है तो इस क्लास की कोई भी सुकृति है वो मेरे गुरु महाराज ही सोलिने जय पताका स्वामी महाराज गुरुदेव महाराज को मैं अर्पित करता हूं। अगर इस क्लास में बोलने में 2-3 बार मेरे से गलती हो गई है, क्षति रह गई है, त्रुटि रह गई है तो मेरी अपनी कृपया मुझे क्षमा करें। वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। हरे कृष्ण।